સર્વે વૈષ્ણવ અને જય શ્રી ગોપાલ સંહિતા ગ્રંથ ભાગે પાના નંબર બસો ચોપન પરનો પ્રસંગ છે પંચ ભગવતીનો મહિમા બોલ શ્રી ગોપાલ લાલ કી છે ત્યારે મોરારદાસે વિનંતી કીધી અને પૂછ્યું કે જે રાજ પંચ ભગવતીની કાની અને તેની જે બોલાવાનો પ્રકાર અરુ કારણ કો પ્રમાણ કચું સમજ આવે એ શ્રી કૃપા કી છે જો વારું જીવને દ્રઢ હોય तब श्री जी मुस्काय के कहन लगे अरे मुरार तुम जो भगवती जीव हो तो सो तो हमारो हो कस्या की याद देखो प्रथम परदेश में तुम सब सेवक भये लक्ष्मीदास जीवराज अरु कस्या को चरण सेवा पधराई दीनी तब से या को जाती भाव अरु कुल सब छोड़ दीनी अरु हमारो होई के रहियो आवे सो अपने माथे घर में जो हमारो सेवन बिराजे है या की सेवा अपने श्रम सु करत है अरुण यजमान वृत्ति छोड़ दी ऐसो सेवक कौन है जो झाकी लौकिक कामना छूट गई या को पुष्टि भक्ति की प्राप्त भई या के संग सो पुष्टि भक्ति की प्राप्त अवश्य होगी या को नाम हमारी सृष्टि में सब में आगे रहेंगे तुम सब सेवक ऐसे भये हो ता हम तुम्हारे वश है या कि कहानी सो सब कार्य हम सिद्ध करते हैं या को दान देव को अधिकार हम देते हैं या के हृदय में हमारो आविर्भाव सर्वथा रहेगो ताते हमारो भगवदी अधिक है ऐसो करके जो जाने गो सो जीव हमको अति प्रिय है अरु हो गो निश्चय जान ताको लक्षण बहुत है परिसूक्ष्म कहत લક્ષણો તો ઘણા બધા છે પણ એને ટૂંકમાં કહું છું એવું કહી રહ્યા છે યા કે સબ સાધન માર્ગ મે સે રુચિ હટ જાયગી અનિંતા દ્રઢતા હમારે સ્વરૂપ કો ભર અરુ સબ અપેક્ષા સુ રહિત હોય કાહુ સો કછુ કછુ દ્રવ્યાદિક લાલચ કરકે કછુ નહીં કરેગો જો નિસ્વાર્થ રહેગી સો તાકો બડો લક્ષણ હૈ સો ભગવદી જન પુષ્ટિ જન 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 જાનકો या को संग सु पुष्टि बुद्धि आवे सो निश्चय है पंच भगवदी की जे या सु बोली जाए है ता को प्रमाण सूरदास जी ने पांडव यज्ञ में लिखे है अरु महाभारत आदि ग्रंथ में भगवान कृष्ण ने वे बतायो कोटि विप्र भोजन कीने तो शंख ध्वनि नाही भई तब पांडव विचारे जो क्यों न होते है तब भगवान से पूछी इतने कोटि विप्र भोजन कीने तो शंख ध्वनि बज नहीं ताको कारण कहा तब भगवान ने बतायो जो या में हमारो को भक्त नहीं थे जो भोजन पायो भगवान को पांडव के मन की भ्रांत दूर करने के लिए भक्त और भक्ति को महिमा प्रकट करने के लिए यह चरित्र देखायो तब पांडवे कही महाराज तुम्हारो भक्त ऐसो कहाँ मिले तब भगवान ने एक अपने स्वच्छ भक्त को दिखायो तुम या को आदर सहित ले आओ उनको भोजन कराओ तब शंख ध्वनि बजेगी तब पांडव या को बड़े आदर शु ले आए चरण पखा ले चरणों लिए फिर भोजन करने के लिए बैठाओ तब सब भोजन भगवान को अर्पण करके सब वस्तु भेली मिलाए के ग्रास मुख में डारी तब शंख बजने लग्यो भगवान ने हाथ शंख लियो सो बजने लग्यो तब पांचाली के मन में आई मेरो भोजन सब मिलाई के खायो या की जाति तो नीच है या स्वाद की कहाँ खबर तब शंख बजने से बंद भयो तब भगवान ने कही क्यों बजे नहीं तब पांडवों ने कही महाराज शंख ध्वनि क्यों बंद भई तब भगवान बोले काहू ने भक्त विषय कछु दोष दिखे होए गो तब द्रौपदी ने भगवान के चरण छुए और वो अपनो दोष प्रकट कियो तब वाको दोष लागो सो तो भोग न ऐसो भगवदी अपराध को दोष है सब कार्य नष्ट है ही जाए जो भगवान ने या के दोष की क्षमा ना ही कीने। फिर सब प्रकार के भोजन करवायो तब शंख बचियो तब पांडव ने भगवान की जय जयकार कार करके जय बोली तब भगवान ने अपने भक्त की जय बोलाई अरु पांडव भक्त की जय बोले तब यज्ञ कार्य सब सिद्ध भयो अरु भगवान ने कही देख धर्मराज कोई जाति कुल की विशेषता है के भक्ति की तब धर्मराज को संदेह मटी गयो अरु भगवान के चरण में पड़े अरु भक्त की जय बोली तब या को मन निर्मल भयो તબ ભગવાનને કહી હમારી ભક્તિ કી વિશેષતા હમારે ભક્ત મેં હૈ કોઈ જાતિ કુળ વડાઈ નહી હમરે ભક્ત કી જય બોલાવે કો એસો મહિમા હૈ મોાર તેને પ્રમાણ જાણ્યો તબરારદાસ જય જય કાર કર કે પંચ ભગવતી કી જય બોલાવે લાગ્યો સબ સમાજને જય બોલી અને આપશ્રી ઘણું પ્રસન્ન થયા વાર્તા પ્રસંગ અહીંયા પૂર્ણ થાય છે મારી કઈ ભૂલચૂક થતી હોય તો દાસના દાસ જાણની ક્ષમા કરશો સર્વે વૈષ્ણવ અને જય શ્રી ગોપાલ